वेल्कम टू मैं चैनेला जमलेंगे तद्धी जुकाम में फाइदे मन काले चने का काड़ा जिससे सूब भी काय जाता है तो आज देखते है अपर आपने वन एन हाफ कप का काले चने लिए हुए जिससे किलीन एन वाश करके साप पानी में बिगो के रखे हुए है अब इससी जोड़ा पानी एट करेंगे और इस तरह से पेस बना लेंगे काड़े का कुछ मसाला लिया हुए है जिसमें एक टीसपून जीरा एक टीसपून जोब दो हरी लाइची वन फोर टीस्पून लोग एक टेबल स्फून सुक्का धनिया एक टीस्पून काली मीच एक छोटा टुकडा दाल चिनी और एक तेस फत्ता इसे हम भूल लेंगे उसके साथ ही लिया हुआ है वन फोर्ट सुका नारियल जिसे इस तरह से ग्रेट करके लिया हुआ है इसे भी भूनेंगे तो सबसे पहले हम काड़े का मसाला रोस्ट करेंगे स्लोफ लेंपे इसे खुशबू आने तक हलकालका भूल लेंगे तो मसाला के हमारी खुशबू आ चुकी है निकाल लेंगे और नारियल को भी इस तरह से भूल लेंगे इसे भी निकाल लेंगे और मसाले को सबसे पहले पीस लेंगे इस तरह से बारिक पीस लेंगे अब नारियल को भी पीस लेंगे थोड़ा पानी एट करेंगे और इस तरह से इसे भी पीस लेंगे कुक कर लेंगे इसमें हम चने को पानी के साथ एड़ करेंगे तीन गिलास पानी एड़ किया हुआ था और थोड़ा पानी एड़ करके इसे बॉयल करके लेंगे दस मिलिट हाई फ्लेम पे अर्शलो फ्लेम पे इस तरह से चने को हमने बॉयल करके लिया दस बारस रिटी में अब एक बरतर में हम एक टीस्पून गी एड़ करेंगे और दो टेबल स्फून ओइल एड़ करेंगे इसके साथ ही दो चॉप के वे प्यास एड़ करेंगे हाप टीस्पून जीरा एड़ करेंगे और प्यास नरम होने तक इस तरह से फ्राइ करेंगे जब प्यास नरम हो तो इसमें हम हरा मसाला एट करेंगे, साथ में एट करेंगे, एक टीस्पूल हल्दी, हरे मसाले को हम अच्छा पंदूर होने तक, स्लो फिलम पे भूल लेंगे, करीब पाच मिलिट, इसके बाद में हम सुकर नारियल पिसावा एट करेंगे, इसे भी दो से 3 मिलिट, स्लो फिलम पे अच्छी तरह से भूल लेंगे, ओल सेपरेट होने तक, तो इस तरह से मसाले को भूल लेने के बाद, हम इसमें चने एट करेंगे, पानी की साथ में, और वन एन हाफ टेबल स्पून काड़े का मसाला एट करेंगे, एट टीस्पून हमक एट करेंग अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, और पानी एट करेंगे, अपनी कंसिस्टेंसी के इसाथ से काड़े के, और हाई फिलम पे इसे अच्छी तरह से बॉल लेंगे, बॉल आने के बाद स्लो फिलम पे 5 मिनिट और पका लेंगे, तो इस तरह से चने का काड़ा हमारे रेडी हो च अगर आपको हमारे काले चने के काड़े की रेसिपी पसंद आई हो तो पिलिस लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें चैंक्यू